बैक टू माय चैनल। मैं हूँ नेहा दवे, पीडियाट्रिक फिजियोथेरापिस्ट। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं आदिति मुद्रा की। किस तरह आदिति मुद्रा परफॉर्म करते हैं वो सबसे पहले हम देखेंगे, उसके बाद उसके बेनिफिट। सो लेट्स स्टार्ट हाउ टू परफॉर्म आदिति मुद्रा। ये जो अंगूठा है उसको हम यहाँ अनामिका के ओरिजिन पॉइंट पे यानी कि मूल पे लाके प्रेस करना है, या तो फिर आप टच भी कर सकते हो। अगर आपसे पॉसिबल नहीं है प्रेस करना तो उसे टच करा दो। तो ये है आदिति मुद्रा। है ना इजी? परफॉर्मेंस तो इजी है, बट इसके जो बेनिफिट है वो बहुत धमाकेदार है। सो ये देखा हमने परफॉर्मेंस। अब बात करते हैं बेनिफिट की। बेनिफिट नंबर 1, जिन लोगों को स्नीजिंग की तकलीफ होती है, ज़्यादातर उठते बैठते सोते जागते हर वक्त स्नीजिंग की तकलीफ जिनको ज़्यादा है, वैसे लोग अगर ये मुद्रा परफॉर्म करें तो उनको उसमें फ़र्क दिखेगा, उनकी तकलीफ में राहत मिलेगी और काफ़ी हद तक आप इस चीज़ के ऊपर कंट्रोल कर सकते हो। कई बार हमने देखा है कि कुछ लोगों को बातें करते करते सलाइवा थूक निकलता है, ज़्यादा स्वेटिंग होती है, या तो फिर यूँ कहो कि चीज़ें जिस तरीके से ढंग से जो बाहर आनी चाहिए वो नहीं कर पाते। तो वैसे लोग भी आदिति मुद्रा परफॉर्म कर सकते, उसमें उनको राहत मिलेगी, कॉन्फिडेंस डेवलप होता है, एक आप गुड पर्सनालिटी डेवलप कर सकते हो, मेडिटेशन की तरफ आपका अट्रैक्शन बढ़ेगा। कुछ लोगों हमने देखा है कि ऐसा होता है कि योग साधना प्राणायाम की तरफ उनको बिल्कुल भी इंटरेस्ट नहीं होता। तो इस मुद्रा को परफॉर्म करोगे तो इन सारी चीज़ों के ऊपर भी आपका इंटरेस्ट बढ़ेगा। फिज़िकल एक्टिविटी यानी कि स्पोर्ट्स हो, या तो फिर जॉब करते हैं हम, तो जॉब के साथ साथ कुछ चीज़ों को हैंडल करना होता है, घर को भी संभालना, जॉब भी संभालना, घर के मेंबर्स को भी संभालना, फ्रेंड्स को संभालना, रिलेटिव्स, फिर जॉब में जो हमारे स्टाफ होते हैं, हमारे कलीग होते हैं, उनको भी संभालना। तो हम एक ही वक्त में बहुत सारी चीज़ें महसूस भी करते हैं और उनके मुताबिक हमारी पर्सनालिटी भी चेंज होती रहती। तो हर एक जगह पे हम अच्छी अपनी इम्प्रेशन छोड़े। कई बार ऐसा नहीं हो पाता, तो अगर आप चाहते हो कि उन सारी चीज़ों में भी यानी कि हर एक जगह पे आपकी एक अच्छी इम्प्रेशन छूटे, एक आपकी अच्छी छाप छूटे, तो इस मुद्रा को डेफिनेटली परफॉर्म कीजिए। कहने में तो ये बहुत आसान है, बट सच में ट्रस्ट मी, ये मुद्रा इन सारी चीज़ों के ऊपर वर्क करता है, क्योंकि सारा जादू है ना, ये हमारे फिंगर्स, हमारे पाम में ही है। तो ये थे आदिति मुद्रा के बेनिफिट। अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, एंड प्लीज़ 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 डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब। और मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग कमेंट्स के ज़रिए अपने फीडबैक मुझ तक पहुंचाते हो। आपकी क्या क्या रिक्वायरमेंट है, आपको कैसा मेरा वीडियो लगता है, ये सारी चीज़ें मुझे जानने में अच्छा लगता है और मुझ तक पहुंचती है, तो मेरी और इम्प्रूवमेंट मेरे अंदर भी आता है। सो थैंक यू सो मच।